पता नहीं क्या होगा आपने देखा है कि वो कृषि मंत्रालय का आरोप मैं नहीं कर रही हूँ किया है कि डीबीटी में गड़बड़ है ये मैंने नहीं किया है कहा स्मार्ट सिटी कम्प्लीटली फेल्ड कौन सी देश में सिटी स्मार्ट हुई है बताइए आप इतना पैसा खर्चा हुआ है कल ही संसद में सारे हम सांसद चर्चा कर रहे थे जल जीवन मिशन के बारे में हर घर नल और जल की इतनी बड़ी पैमाने में पैसा दिया गया बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ सोर्स में पानी नहीं है पानी नहीं है लेकिन काम इंफ्रास्ट्रक्चर का चले जा रहा है और वैसा ही पुणे में हुआ है बिग टिकट प्रोजेक्ट अठारह हजार करोड़ रुपए की मेट्रो हो रही है लेकिन गटर साफ करने के लिए पानी नहीं है नहीं तो किया है कॉन्ट्रैक्ट इसका तो आगे क्या हुआ इसको सरकार को जवाब देना पड़ेगा मैम महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट करके पुणे में जाहिर पे कल प्रॉब्लम थी लेकिन कई जगहों बाढ़ की स्थिति और भी जगहों पर बनी हुई है महाराष्ट्र सरकार कहीं ना कहीं बाढ़ की स्थिति को कंट्रोल करने में फेल हो रही है बिल्कुल मैंने कल भी पार्लियामेंट में कहा की कोल्हापुर सांगली बहुत सारा भाग पालघर उस एरिया में भी बहुत बारिश भी हुई है और प्लानिंग नहीं हो रहा है क्यूँकी इतने सारे प्रोजेक्ट्स एक ही टाइम बहुत सारे ब्रिज बन रहे हैं रास्ते बन रहे और उसके कारण जो पानी का फ्लो होना चाहिए आउटलेट होना चाहिए उसके ऊपर ये लोग रास्ते बन रहे हैं और वो सब क्लॉग हो रहा है बंद हो रहा है इसी के कारण ये बढ़ रहा है ना बाहर मुख्यमंत्री अर्थात प्रत्येक नेत्या मुख्यमंत्री वहावा अत्या कैर का आणि अर्थातच आज ज्या या संपूर्ण भागामध्ये आज उद्धवजींचा सा वाढदिवस आम्ही खूप आनंदाने साजरा करू इच्छितो पण ह्या महाराष्ट्रात आणि ह्या भागात प्रचंड नुकसान झालेलं आहे त्यामुळे जेव्हा उद्धवजींची मी बोलले उद्धवजींनी एवढंच मला सांगितलं की तिथे जास्तीत जास्त काय मदत करता येईल ह्याच्यात तुम्ही सगळे लक्ष घाला आढावा घेताना तुम्ही भाऊ त्या महिला माझ्या गळ्यात पडून ढसाढसा रडत होत्या उद्धवस्त झालाय त्यांचा संसार तुम्ही एक मिनिट त्यांच्या जागेवर बसून विचार करा ना आणि त्यांची काय चूक त्याच्या त्यांची एवढी चूक की त्या टॅक्स भरतात पुण्यामध्ये आणि नागरिक या त्या शहराचे अपेक्षेने इथे राहिला आलं की आपल्या सुरक्षिता होईल आपल्या नवऱ्याच्या हाताला काम होईल आपली पोरं चांगली शिकतील म्हणजे जो सर्वसामान्य माणूस जो टॅक्स भरतो जो इमानदार आहे त्याच्यावर अन्याय केला ना या सरकारने या ट्रिपल इंजन चक्को के सर बार फिर अपना स्टैंड बदल लिया है अब अकेले चलो एक मेरे ख्याल से आज दो तीन दिन के बाद इसमें बात करेंगे क्योंकि अभी बहुत लोग दिक्कत में है राजनीति तो चलती रहेगी अभी तो लोगों को मदद करने की जरूरत राजकारण समाजकारण शेती उद्योग गुन्हेगारी यातील नवनवीन घडामोडींसाठी आजच हिंदवी न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल वर क्लिक करायला विसरू नका महाराष्ट्रातील एकमेव निपक्षपाती चॅनल म्हणजे हिंदवी न्यूज सर्वसामान्यांच्या न्याय हक्कासाठी